हाय फ्रेंड्स, बेल्ट्रॉन टाइपिंग जो एग्ज़ाम होने वाला है डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो उसका जो है टाइपिंग मॉक टेस्ट लिंक जारी कर दिया है बेल्ट्रॉन ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर। और आप जाके वहाँ पर अपना चेक कर सकते हैं आपका क्या टाइपिंग स्पीड है और किस तरह का जो है आपका परीक्षा सेंटर पर होने वाला है टाइपिंग एग्ज़ाम। सारा कुछ लिंक वहाँ पर दे दिया गया है, आप जाके टाइपिंग कर सकते हैं, इंग्लिश भी और हिंदी भी, और सारा जो इंस्ट्रक्शन है, दिशा निर्देश है, सारा कुछ दे दिया गया है। तो चलिए बिना देरी का शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको क्या आया है अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर बेल्ट्रॉन का। तो थोड़ा सा नीचे आइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको जो है न्यूज़ एंड इवेंट्स में यहाँ पहला है आपका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट मॉक लिंक और दूसरा है हिंदी टाइपिंग टेस्ट मॉक लिंक। ये कल रात में ये लिंक एक्टिव किया गया है। तो इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आप जो करना चाहते हैं हिंदी टाइपिंग इंग्लिश टाइपिंग आप आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं एक एक करके। तो पहले हम क्लिक करते हैं इंग्लिश टाइपिंग पे। तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कुछ नहीं करेगा, आपको यहाँ पर आएगा लॉगिन आईडी वगैरह, कुछ डालना नहीं है, सीधा आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। और आपका जो है वहाँ पर कुछ आएगा इंस्ट्रक्शन, उसको पढ़ लेना है। नहीं, जैसा आपका एग्जाम में रहेगा सेम उसी प्रोसेस से दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए सारा कुछ दिया गया है। उसके बाद आप नेक्स्ट कीजिएगा तो चालू हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपको करना है क्लिक और यहाँ पर कर देना है आई एम रेडी टू बिगिन। और यहाँ पर आपको जो है टाइपिंग का शुरू हो जाएगा टाइपिंग। और आप देखिए यहाँ पर टाइपिंग का जो है शुरू हो गया टाइपिंग घटना। ये जो है दिया गया 5 मिनट का, सिर्फ मॉक टेस्ट है, लेकिन आपको जो है रहेगा 10 मिनट का टाइपिंग हिंदी का और इंग्लिश का, ठीक है। तो यहाँ पर आप टाइपिंग कर सकते हैं देख के। और यहाँ पर सारा कुछ दिया गया है कि कैसे कैसे आपको यहाँ पर काउंट होगा, ठीक है। इस तरह से आप जाकर टाइपिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वो रहा इंग्लिश का, इस तरह से आप हिंदी का भी कर सकते हैं। हिंदी भी क्लिक कीजिएगा, सेम वही प्रोसेस है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। बस साइन इन कर देना है और आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट कर देना है, फिर नेक्स्ट, फिर यहाँ पर क्लिक करके चेक बॉक्स पे यहाँ पर आई एम रेडी टू बिगिन करके आपका हिंदी टाइपिंग का जो है आ जाएगा स्क्रीन और आप टाइपिंग कर सकते हैं। इस तरह से आपका एग्जाम में भी रहेगा, जिस तरह आपका बेल्ट्रॉन का टाइपिंग एग्जाम होगा इस तरह से आप लोग दे सकते हैं। यहाँ देखिए दिखा रहा है कि रेमिंगटन गेल कीबोर्ड का लेआउट पे होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यही था अपडेट जो कि आप लोगों को देना था। तो जाइए कीजिए प्रैक्टिस, और जितने भी दिशा निर्देश है मैंने इसके रिगार्डिंग पहले वीडियो बना दिया है, जाके आप देख सकते हैं कैसे कैसे रहेगा, ठीक है। और बैक स्पेस आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।